अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आपका दोस्त लियाकत अली। आज हम आपको ये जो 16 मरले का जो हमने बुनियादें वगैरह भरी हुई हैं, इसका हम आपको एस्टिमेशन देने वाले हैं। एस्टिमेशन मसलन ब्रिक्स का हमारी कितनी कॉस्ट आ चुकी है, और उसके ऊपर जो डीपीसी है वो हमारी कितनी कॉस्ट आ चुकी है, और उसके ऊपर जो हमारी लेबर कॉस्ट आई है वो भी आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। और इसमें हमारी जो भर्ती अभी डलने वाली है, हमारी बातचीत चल रही, वो भी आपको बताने वाले हैं कि उसके ऊपर हमारी कितनी कॉस्ट आने वाली है। तो बने रहिए हमारे साथ इस चैनल में, इंशाल्लाह आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। और मेरे चैनल पर आने वाले तमाम नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन दबाकर ऑल पर सेट कर दें, ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए दोस्तों, इसको स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम बात करते हैं ये गराज की। गराज हमारा इस तरफ 22 फीट है और इस तरफ जो है हमारा 20 फीट है। और उसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं। वीडियो को लंबा ना करते हुए जल्दी जल्दी आपको बताएंगे। ये दोस्तों हमारा जो चैका है, यहाँ पे हम सीढ़ी का स्टार्ट लेने वाले हैं। ये वो जगह भरी हुई है। और उसके बाद ये हमारा बेडरूम है। यहाँ से इंट्रेस होगी इसकी बेडरूम की, यानी ड्राइंग रूम की सूरत में भी आप यूज़ कर सकते हैं, और जो दूसरा है अपना बेडरूम के सूरत में भी यूज़ कर सकते हैं। ये इसका वाशरूम है। और उसके बाद ये जो एक और वाशरूम है, इसका हम उधर से इंट्रेस रखेंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि अगर कोई बाई चांस बाहर से यूज़ करना चाहता है गराज से, तो वाशरूम को यूज़ कर सकता है। और उसके बाद दोस्तों ये टीवी लॉन है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये थोड़ा दिखाएं, टीवी लॉन है। और टीवी लॉन की जो मेन इंट्रेस है ये वाली है, ये आपको नज़र आ रही होगी। ये टीवी लॉन की इंट्रेस है। और उसके बाद दोस्तों ये आपको आगे जो लिए चलते हैं। और उसके बाद दोस्तों ये जो हमारा नज़र आ रहा है आपको, ये एक बेडरूम है। बेडरूम के साथ वो सामने जो है अटैच वाशरूम है, यानी वाशरूम की जो ड्रेसिंग है वो उसमें जाएगी और वाशरूम इस तरफ आ जाएगा। और उसके बाद सामने जो है अपना एक स्टोर रूम है। स्टोर रूम के सामने जो है एक बेडरूम है। और उसके साथ ये जो है ये भी एक यानी ओपन एरिया लॉबी है। और उसके बाद ये एक बेडरूम है ना, सॉरी, ये किचन है। और किचन का वो वाला स्टोर है, वो आपको नज़र आ रहा होगा, वो सामने स्टोर है। ये अपना किचन आ गया, और ये लॉबी आ गई, वो बेडरूम आ गया, और उसके बाद ये स्टोर आ गया, ये बेडरूम है। और उसके बाद वो जो है अपना अलमारी वाली जगह आ गई, यानी ड्रेसिंग की। उसके पीछे वाशरूम, ये टीवी लॉन, और ये मुकम्मल ग्रीनरी प्लॉट, यहाँ पर ग्रॉसरी वगैरह लग जाएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। और दोस्तों दूसरा ये है कि इसके ऊपर जो हमारी ब्रिक्स की अब तक लागत आ चुकी है वो 60,000 हमारी ब्रिक्स लग चुकी है अब तक। तो सीमेंट की जो बात करते हैं, तो सीमेंट की हमारी जो अब तक लागत आ चुकी है वो 80 बोरियाँ लग चुकी हैं। और रेती की जो हमारी हैं 4 ट्रालियाँ लग चुकी हैं। तो उसके बाद बात करते हैं दोस्तों डीपीसी की। डीपीसी में हमारी 60 फुट जो है ब्रिक बजरी आ चुकी है। उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर जो हमारी मिट्टी की कॉस्ट आने वाली है, वो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि मिट्टी की कॉस्ट आप कैसे निकाल सकते हैं। तो हमारा जो ठेका है 16 मरले का, ये हमारा होया 90,000 रुपये में। तो 90,000 में 5 फीट ये भरती है, और ये 3.5 फीट है ये हमारी नीचे वाली भरती है, यानी जहाँ पर गराज है हमारा 3.5 फीट है तकरीबन हाइट बनती है। और ये जो है हमारी पूरी 5 फीट हाइट बनती है। तो इसके ऊपर हमारी जो लागत आई है मट्टी की वो 90,000 रुपये है। तो आप टोटल कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर किसी किस्म की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट्स बॉक्स में भी पूछ सकते हैं, हम आपको इंशाल्लाह मुकम्मल इसकी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें, और मेरे चैनल पर आने वाले तमाम नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन दबाकर ऑल पर सेट कर दें, ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो मिलते हैं इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।